एक आदमी बैठकर मोबाइल में गेम खेल रहा होता है। तभी वहाँ एक कूड़ा बिनने वाला चुल्लू आता है और वहाँ पड़ी खराब बोतल उठाता है और फिर गेम खेल रहे आदमी से उसकी बोतल मांगता हेतु वो चुल्लू से कहता है ले जाओ, तो कुल्लू बोतल उठा लेता है। तो आदमी कहता है कि ये झिल्ली भी उठा लो, तो चुल्लू झिल्ली भी उठा लेता है। ये सब एक आदमी पीछे खड़ा देख रहा होता है। फिर चुल्लू वहाँ से जाकर एक सुनसान जगह बैठकर अपने फोन पर किसी से बात करने लगता है। फिर चुल्लू को बहुत तेज प्यास लगती है तो कूड़े की बोरी से एक बोतल निकलता है और उसमें का पानी पीने जा रहा होता है। तो पीछे खड़ा आदमी उससे बोतल छीनकर वहाँ से चला जाता है और अपनी गाड़ी से कुछ पैसे और पानी की नई बोतल लाकर चुल्लू को देता है। तो चुल्लू बहुत खुश हो जाता है। ऐसी ही वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।